यह है पैसिफिक ओशियन, दुनिया का सबसे बड़ा समुद्र। इसका एरिया है 107 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर, मतलब धरती का सबसे बड़ा हिस्सा सिर्फ पानी ही पानी। और यही है दुनिया की सबसे गहरी जगह, मारियाना ट्रेंच, जहां अंधेरा और प्रेशर इंसान को तुरंत क्रश करते हैं। यह समुद्र सिर्फ बड़ा नहीं, सबसे खतरनाक भी है। यहीं पर सबसे ज्यादा सुनामी आती है। और एक और मिस्ट्री, बर्म्यूडा ट्रायंगल, जहां कई शिप्स और प्लेन्स आज तक गायब हो चुके हैं। मतलब पैसिफिक ओशन बराबर पावर प्लस मिस्ट्री। ऐसे ही शॉकिंग फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब